3 जानवर जिनसे मगरमच्छ भी डरते हैं और आखिरी वाले से तो शेर भी डरता है। नंबर 3, जैगुआर। कछुओं का खोल और कई जानवरों की हड्डियां तोड़ने वाला ये जानवर दरअसल साउथ अमेरिका का रहने वाला है। इसकी मजबूत जबड़े की पकड़ और खतरनाक बाइट फोर्स इसे पानी में भी एक खतरनाक शिकारी बना देती है, जिस वजह से ये मगरमच्छ का शिकार करने से भी पीछे नहीं हटता। नंबर 2, हाथी। अफ्रीका जैसे खतरनाक इलाके में घूमने वाले हाथी इतने ताकतवर होते हैं कि मगरमच्छों को उनसे दूर ही रहना पड़ता है, क्योंकि हाथी मगरमच्छों को कुचलकर खत्म कर देते हैं। नंबर 1, हिप्पो। वैसे तो हिप्पो और मगरमच्छ एक ही पानी में रहते हैं, लेकिन जब हिप्पो और मगरमच्छ के बीच लड़ाई होता है तो ज्यादातर मामलों में मगरमच्छ को ही भागना पड़ता है, नहीं तो हिप्पो अपने बड़े और नुकीले दांतों से मगरमच्छ को काटकर आधा कर